मध्य प्रदेश और राजस्थान में कफ सिरप से 11 बच्चों की मौतों के बाद पूरे देश में हड़कंप मच गया है। भारत सरकार ने इसको लेकर एडवाइजरी जारी कर दी है और 2 साल से छोटे बच्चों को कफ सिरप ना देने की हिदायत दी है। वहीं तमिलनाडु ने कफ सिरप को पूरे प्रदेश में बैन कर दिया है। महाराष्ट्र सरकार भी इसको लेकर जांच कर रही है, तो वहीं मध्य प्रदेश और राजस्थान में भी इसको लेकर सरकार ने स्ट्रिक्ट एक्शन लिया है और अब कफ सिरप को लेकर पूरे देश में बवाल मचा हुआ है। राजनीति तेज है कि तमिलनाडु सरकार ने इसको लेकर निरीक्षण किया और साफ किया कि जो मौतें हैं ये कफ सिरप की वजह से ही हुई हैं और तमिलनाडु ने इस पर जो है वो बैन लगा दिया। अब सबसे पहले आपको बताते हैं कि राजस्थान और मध्य प्रदेश में कफ सिरप को लेकर मौतें कैसे हुई और इसके पीछे क्या कुछ वजह बताई जा रही है। अभी तक हुई 9 मौतों में से 5 बच्चों को कोल्ड्रिफ और 1 बच्चे को नेक्स्ट्रो डीएस सिरप लेने की हिस्ट्री मिली है। सभी प्राइवेट डॉक्टरों को एहतियात बरतने के निर्देश दिए गए हैं कि वायरल मरीज आने पर उन्हें सीधे सिविल अस्पताल भेजें। वहीं तमिलनाडु में छुट्टियों के बावजूद महज 24 घंटे में जांच पूरी हुई और साफ पाया गया कि कोल्ड्रिफ सिरप के बैच SR13 में 48.6% डाइएथिलीन ग्लाइकोल जैसा जानलेवा जहर मिला है। वहां तुरंत अलर्ट जारी हुआ, उत्पादन रोका गया, कार्रवाई की गई। लेकिन मध्य प्रदेश में जहां 9 बच्चों की लाशें सवाल बनकर पड़ी हैं, स्वास्थ्य मंत्री अब भी दावा कर रहे हैं कि दवा में कुछ नहीं मिला।